अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब पीपल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो गाइस क्या हाल है आप लोगों का? मुझे उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। तो आज हम लोग जा रहे हैं, अभी मैंने व्लॉग दूसरा वाला ख़त्म किए। मुझे उम्मीद है कि आप यार एक बात बताऊं, आगे से ज़्यादा पीछे मज़ा है इसके बैठने में। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को व्लॉग पसंद आया होगा। आज का व्लॉग मैंने खाना किधर है? खाना किधर यार रखा हुआ है, रखा सबर बात करो। आज के व्लॉग मैंने 2-3 दफ़ा डिलीट किया है, कोई काम कर रहा था, सॉरी कॉपीराइट आ रहा था बार बार। अभी मैंने थोड़े गाने निकाले। ये बारिश दोबारा तेज होगी। उधर भाई क्या हाल है? अल्लाह के करम जनान भाई, आप सुनाए? अल्हम्दुलिल्लाह। 3 व्यू से किधर जा रहे हो उधर भाई? हम जा रहे सेटल डाउन। यार बंद कर भाई, फिर कॉपीराइट आ गया था यार। अभी ये कोयटा का एयरपोर्ट रोड है, ये रेस्टोरेंट। गाने माने लगाओ, बारिश वाले गाने लगाओ। छोड़ो यार व्लॉग, गाना मारो यार। हां हटा अपना ब्लूटूथ से। चलो बारिश वाले गाने लगाओ। ब्लूटूथ से हटा जनाब। भाई की एक तस्वीर है, सब पोर्ट्रेट मोड। अच्छा हो जाए। भाई देखो सही आई, ये देखो सही आई। उधर भाई बारिश पसंद आ रही? कराची के रहने वाले आप तो हैं। हाँ सर भाई प्यारे आ रहे। नहीं आ रहा अली, यहाँ बारिश का एक बात बताऊं,
खैरियत ठीक ठाक। एक गरम रोटी तैयार करना भाईजान, गरम ताज़ा रोटी तैयार कर, नर रोटी तैयार कर, नर नर डोडी। हाँ उधर पे बड़ा डांस किया यार आपने। बस जनान भाई मौसम बहुत प्यारा हो रहा है। हाँ बस मौसम बहुत प्यारा। बात करो यार, हमें पता है भाई। एंजॉय करो इस मौसम को। यार भाई आपने पीछे नहीं देखा, उधर भाई ने फुल डांस किया। लो लाला संगे शेफ अखिल तकरा ओ वीडियो को चले आपसे मिलते हैं, फिर जाते फिर। तो भाइयों भी हम लोग आए थे, आवाज़ चल रही बड़ी सा क्वेटा में। अभी भाई लोग गाड़ी निकालते मैं ज़रा, ये गाड़ी ये भी हम लोगों का एक टार्जन है। ये गाड़ी, इसका नंबर बहुत प्यारा है, ABC 006। ये बहुत स्पोर्ट्स गाड़ी है, पेट्रोल पानी की तरह पीती है। ये इसको ज़रा साइड पे लगाना है। उई बारिश बहुत तेज़ हो रही है। मैं गाड़ी इसको मोड़ लूँ, गाड़ी को। एक गाड़ी बहुत तेज़ गाड़ी है ये, टायर भाई की मतलब की गाड़ी। टायर भाई इसके अंदर मेरे ख्याल 2500 या 3000 सीसी इंजन है। ये ऐसी निकलती है जैसे कंजा की शपाटा। पीछे करनी है ना चाचा, निकल। अच्छा ये भी मोड़ेगा। ये पीछे मरियाबाद है सारा। चले लाइट पीछे कर यार। यार इसको क्या, इसमें गाड़ी खड़ी है भाई। अभी आपका काम हो गया, अभी हम जा रहे हैं। अभी भाई लोग आगे इंतज़ार करें, अभी देखते हैं। गाड़ी बंदी, आप देखते हैं यहाँ पे। ये क्वेटा का इटोगी रोड है। उधर से आओ। हो नीचे सारा पानी है यार। किस गलत जगह पे रखी सारा पानी भाई, उस तरफ कर। एक मिनट, क्या हो गया? फिर जाएगा जो पहली पजामा गिर रहा है। उधर भाई पे आप लोगों का अस्सलाम वालेकुम दोबारा से। कल रात का व्लॉग तो वहीं ख़त्म कर दिया था। अभी मैं ज़रा जा रहा हूँ किधर काम से भाई लोग साथ। अभी कोयटा में फिर से बारिश हो रही है। ओह जल्दी खोल भाई, हवा भी चल रही, बारिश भी हो रही है। भाई क्या हाल है? बड़ी तेज बारिश हो रही कोयटा में। चूतिया सरकार, बहुत सख्त सर्दी हो रही है। मैं शॉर्ट्स पे आया हूँ, मैंने ऊपर जैकेट पहनी, नीचे शॉर्ट्स पहने। पहले अभी जहाँ पे जाते हैं वहाँ से आप लोगों से मिलते हैं। आज मौसम बहुत प्यारा और शीशा खोल के आप लोगों को बाहर से व्यू दिखाऊं, लेकिन वो हो जाएगा, मोबाइल सारा गीला हो जाएगा। अभी किधर जा रहे भाई? हाँ यहाँ पर अभी एक बंदा बीमार है भाई, उसके पास जा रहे हैं। वो इंजेक्शन उठाया हुआ है। माशाल्लाह बारिश बहुत तेज हो रही है। ओले पड़े, ओले पड़े हैं। ये उसकी गाड़ी है।
वो वो नहीं है यास्मीन का कौन है सन्ना है सारुल्ला ओहो बाहर निकलने का दिल नहीं कर रहा यार गाड़ी से पानी गिला होता है कामरान क्या हाल है खैरियत ठीक ठाक चलो भाई अभी हम जा रहे हैं अभी किधर जा रहे हैं भाई अभी मरीज को देख लिया ये किधर देखने जाए ये किधर देने जाना है दुकान पर कौन सी पिज़्ज़े की चले अभी अब्दुलरहमान गाड़ी संग है मालूम है जी गाड़ी से आप लोगों से मिलते एक मिनट तो यार यहाँ से बर्फ खत्म हुई और ये अब्दुलरहमान संग है लोडिंग मालूम है ये यहाँ पे मेरा व्लॉग देख रहा है यार दातन चपर लखो ना मखते हो ना कम शेना शात शेना ना तो अभी जा रहे हैं जरा उधर ही चिलता यार राशिद भाई लोगों की याद आ रही चलो उनसे मिलते हैं इंशाल्लाह हफ्ते को उल्टा मौसम में क्या हाल है ओ आगे बेहतर आराम से तो चल रहे आप अभी मैं आया था उजैर भाई के साथ उजैर भाई क्या हाल है बड़ा बुरा हाल है मत पूछना इसके बाद नहीं पूछना अब तो रहमान से हो जाता उजैर भाई की ये अभी हम लोग खाए जरा पिज़्ज़ा वाली दुकान पे हाँ उजैर भाई क्या हाल है बताओ ना यार अच्छे लग रहे हो यार तुम ऐसे उधर बैठे वाली क्या बोले पड़े यार और दूसरा उमर आया उमर क्या हाल है उसका भी बुरा हाल है उसका तो बेचारे का कभी सीधा हाल नहीं हुआ और सुन तो आने तो दे उसको फोन ही नहीं उठा रहा भाई आज ज़ियारत का प्रोग्राम था क्या बना नहीं जा रहे हाँ जाना नहीं जाना यार ये मैं व्लॉग बना रहा हूँ मैं गाली डालूंगा वाला के भी हटाऊँ मैं किधर गया इसको ये इसको चमनी है चमन है बड़ा पटान दी ये बड़ा फटा कैसा तबीयत लोग जर भाई की दुकान से फारिग हुए हैं अभी किधर जाने भाई हाँ भाई घर यूज पक लोग आए हैं एक दिन हफ्ते को नहीं जाएगा गेट क्लास का दुर्मा अब गेट क्लास का आज मौसम बड़ा है मोहर अब्दुलरहमान संग आला वाले मैं चोटा ना गिर गया यार ना का शीशा निकल गया चल अभी डाल दे अब्दुलरहमान क्या हाल है नानी गाड़ी दिखा